नमस्कार प्रणाम। हम कलश कुशवाहा पहुंचे हरभंगा गांव, यहाँ कलश दिखा रहे हैं, बात कर रहे हैं। स्वागत है मेरे चैनल में। बहुत बहुत धन्यवाद जी। बताए आज कार्यक्रम अच्छा लग रहा है, कार्यक्रम में भाग लिया हूँ। कलश यात्रा है, अच्छा लग रहा है, का भाग लिया हूँ। पूरा जहाँ तक कलश यात्रा होएगा साथ दूंगी। अच्छा लग रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद जी। बताएंगे कार्यक्रम कब कार्यक्रम ये श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ जो आज प्रारंभ हो रही है, जिसका विशाल कलश शोभा यात्रा अभी आप लोग दर्शन कर पा रहे हैं। और आज से ही श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ प्रारंभ है। बाल व्यास जी महाराज बहुत दूर से आ रहे हैं और श्रीमद् भागवत लापः मुक्ति दानेन गर्जति, मुक्ति के दान के लिए ये भागवत गर्जना करती है। और इस भागवत का उद्देश्य यही है, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। सभी लोग सुखी हो, सभी लोग सुखी संपन्न हो, सभी लोग शांत हो और सब लोग भगवान के भक्त बने, इसलिए यह कथा कराई जा रही है। जी बहुत बहुत हमें बताएं और जान लेते हैं। सर आपका कार्यक्रम हुआ, कितना खुशी मिल रहा है? क्या बहुत कहना है? खुशी, समाज में सबको देख रहे हैं, एक खुशी के साथ सारे इकट्ठा होकर के हमारे कलश यात्रा में शामिल हुए हैं। इसमें गणमान्य व्यक्ति, मुख्य अतिथि एमएलसी मैडम, हमारे माता जी पधारे हुए हैं, हमारे महंत जी पधारे हुए हैं। हम लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है। हम लोग समाज में एक कथा सुन करके अलग वातावरण बनाएंगे, इसके लिए हम लोग भी हार्दिक दिल से आभारी हैं। और कथा सुनेंगे हम लोग, सारे समाज में फायदा होगा और समाज सुनेंगे। बताएं सर, और सर कथा कार्यक्रम क्या कहना चाहते हैं? बहुत अच्छा महसूस हो रहा है, सभी उत्साहित है, अच्छा कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, हम लोग सभी बहुत उत्साहित हैं। सभी बहुत अच्छा अवसर मिला है, ये सौभाग्य है गांव का कि यहाँ पर इस कथा का आयोजन हुआ है। इससे संस्कार बढ़ती है, बच्चों में बुद्धि बढ़ती है, लोग विकास करते हैं, आनंदित होते हैं। चलिए बहुत खुशी की बात है और हरभंगा में कार्यक्रम प्रारंभ हुआ है। आप लोग आइए, कथा सुनिए और इसका भाग्य। चलिए बात करते हैं जो कलश भरी है, आप लोग देखिए और हमारे कैमरामैन कृष्ण मोहन के साथ देख रहे हैं। थोड़ा बढ़िया से ले लीजिए। जी और जानना चाहते हैं डॉक्टर साहब से, यही भागी लिए हैं और क्या कहना चाहते हैं इसके बारे में? आपके चैनल को बहुत बहुत बधाई। और आज का यह जो शुभ कार्य हो रहा है, राम गुलाम महतो हरभंगा निवासी, जिनके द्वारा श्रीमद् भागवत कथा पुराण का जो आयोजन हो रहा है, इस समाज में सुख समृद्धि आए, सब खुशहाल हो और भवसागर से पार होने का एक माध्यम जो है श्रीमद् भागवत कथा पुराण ही है। सबसे पहले हमारे राजा परीक्षित जी को श्राप बस 7 दिन का जो समय अवधि मिला था, उसमें हमारे व्यास के रूप में सुखदेव मुनि जी कथा सुनाए थे और मुक्ति उनको मिली थी। तो उसी के आधार पर हमारे समाज में मिथिलांचल की भूमि में आज यहाँ पर बहुत ही विशाल कलश शोभा यात्रा, प्रथम कलश शोभा यात्रा निकाली गई है। कलश स्थापन होगी। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे भवन्तु निरामया के दृष्टिकोण से श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन हमारे यजमान जो है सो करवा रहे हैं। तो बहुत अच्छी बात है और आध्यात्मिक सोच भी है, होनी भी चाहिए। सुख समृद्धि के लिए यह आयोजन हो रहा है। इसमें मुख्य जो बातें हैं, जो 4 वर्ष की अवस्था से ईश्वरीय स्वरूप बाल योगी आशीष आनंद जी कथा कहते हैं, उनकी कथाएं विशुद्ध हिंदी में होता है। 4 वर्ष की अवस्था से कथा वाचन करते हैं, जो बाल भगवान के नाम से प्रसिद्ध है। तो उनके द्वारा व्यास के रूप में कथा वाचन 5 बजे संध्या से आए और आपके चैनल के माध्यम से हम तमाम भक्तजनों को सूचना दे रहे हैं कि इस कथा को सुनने के लिए आए। और अमृत वाणी यहाँ पर जो हमारे बाल व्यास बाल योगी आशीष आनंद जी कथा वाचन करेंगे, तो हंस रूपी कथावाचन सुने और श्रोता और वक्ता का समन्वय बनाए और सकल कल्याण सुख समृद्धि के लिए पुण्य के भागी बने। और हम समस्त समाज से आग्रह करते हैं कि इस कथा में आप भाग लें। आप अपने परिवार, अपने समाज कल्याणार्थ इस कथा में जरूर भाग लें। बहुत बहुत आपके चैनल को धन्यवाद। और एक बार पुनः हम सभी भक्तजनों से आग्रह करते हैं कि हरभंगा गांव में राम गुलाम बाबू के यहाँ जो ये कथा प्रवचन हो रहा है उसमें अवश्य भाग लें। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। बताएं आप, बिल्कुल आप लोग आइए, कथा में आनंद लीजिए। आप पूरी व्यवस्था है। और सबसे हाँ, पहले तो बढ़िया बताएंगे आपका कार्यक्रम। सबसे पहिले अहाँके धन्यवाद जे छै से अहाँ एहि बीच एलहुँ, जे छै से अहाँ न्यूज चैनलके जे छै से ई कार्यक्रम जे छै से आइ से शुरू छै। हमरा एहिठाम ई कलश यात्रा भऽ रहलैए, आइए से प्रवचनो छै। आओर हमरा माँ बाबूके जे छै से ई जे छै से मतलब इच्छा छलनि हेँ जे छै से कार्यक्रम करे के लेल। हँ हँ, ई करैके लेल जे छै से भागवत कथा प्रवचन यज्ञ जे छै से। तऽ दुनियामे माता पितासँ बढ़िके जे छै से नहि किछु होइ छै। हमरा सब 4 भाइ छी, 1 बहिन छी, सगे सम्बन्धी सब जे छै से मिलके माता पिताके जे छै से मतलब अभिलाषाके पूरा करैके प्रयास कऽ रहल छी जे छै से। बाँकी सबहक जे छै से आशीर्वाद छै और आशीर्वाद से जे छै से मतलब जे छै से सर कार्यक्रम कहिया चलते हैं अहाँके? कार्यक्रम जे छै से आइ से 17 तारीख तक चलते। लगातार कार्यक्रम चलते। कब तक आबि रहल छथिन अहाँके कथावाचक? कथावाचक जे छै से आशीष आनंद बाल व्यास छथिन, उर्फ बाल भगवान, खगड़िया वासी छथिन। एहि इलाकामे जे छै से ओ पूर्व से जे छै से प्रचलित छथिन जे छै से। तो आप लोग जान गए हैं। तो नम्र निवेदन आपसे हैं जो आप लोग कथा में आके भाग लीजिए। और बहुत सुंदर कथावाचक आए हुए हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।